तो गाइस आज सुबह ही एक कॉल आई है, 7:30 के आसपास बजे हैं और जाना है हमें पूसा रोड पटेल नगर। वहाँ 5 एसी हैं, सर्विस करनी है पाँचों की और हो सकता है कवर वगैरह भी लगाना हो। आज डेट है तुम्हारी 18 अक्टूबर। ठीक है। कुछ दिन पहले चोट लग गई थी तो मैं अभी थेरेपी के लिए आया हूँ। ये देखिए, अभी मेरी थेरेपी चल रही है, काफ़ी दिन तक चलेगी। पैर से चोट लग गई थी गाड़ी से।